नीलाम्बुश्यामल कोमलां सीता समारोपित वाम भागवम पाणो महासायक चारु चापम नमामि रामम रघुवंशनाथम। काकभूषण जी कहते हैं कि हे गरुण जी सुनिए, एक दिन मैं शिव जी के मंदिर में शिव नाम का जाप कर रहा था। उसी समय गुरु जी वहां आए, पर अभिमान के कारण मैंने उठकर उनको प्रणाम नहीं किया। गुरु जी दयालु थे, मेरा दोष देखकर भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। उनके हृदय में लेश मात्र भी क्रोध नहीं हुआ। पर गुरु का अपमान बहुत बड़ा पाप है, अतः महादेव जी उसे नहीं सह सके। मंदिर में आकाशवाणी हुई कि अरे हतभाग्य मूर्ख अभिमानी, यद्यप तेरे गुरु को क्रोध नहीं है, वे अत्यंत कृपालु चित्त के हैं और उन्हें पूर्ण तथा यथार्थ ज्ञान है, तो भी हे मूर्ख तुझको मैं शाप दूंगा, क्योंकि नीत का विरोध मुझे अच्छा नहीं लगता। अरे दुष्ट, यदि मैं तुझे दंड न दूं तो मेरा वेद मार्ग ही नष्ट हो जाए। जो मूर्ख गुरु से ईर्ष्या करते हैं वे करोड़ों युगों तक रौरव नरक में पड़े रहते हैं। फिर वहां से निकलकर वे पशु पक्षी आदि योनियों में शरीर धारण करते हैं और 10,000 जन्मों तक दुख पाते रहते हैं। अरे पापी, तू गुरु के सामने अजगर की भांति बैठा रहा। अरे दुष्ट, तेरी बुद्धि पाप से ढक गई, अतः तू सर्प हो जा और अधम से भी अधम सर्प की नीची योनि को पाकर किसी बड़े भारी पेड़ के खोखले में जाकर रहे। शिव जी का भयानक शाप सुनकर गुरुजी ने हाहाकार किया। काकभूषण जी कहते हैं कि मुझे कांपता हुआ देखकर उनके हृदय में बड़ा संताप उत्पन्न हुआ। प्रेम सहित दंडवत करके वे ब्राह्मण श्री शिव जी के सामने हाथ जोड़कर मेरी भयंकर गति दंड का विचार कर गदगद वाणी से विनती करने लगे। हे मोक्ष स्वरूप विभु व्यापक ब्रह्म और वेद स्वरूप ईशान दिशा के ईश्वर तथा सबके स्वामी श्री शिव जी को मैं नमस्कार करता हूँ। निज स्वरूप में स्थित, गुणों से रहित, भेद रहित, इच्छा रहित, चेतन तथा आकाश रूप एवं आकाश को भी वस्त्र रूप में धारण करने वाले दिगंबर आपको मैं भजता हूँ। निराकार ओंकार के मूल, तीनों गुणों की अतीत वाणी, ज्ञान और इंद्रियों से परे, कैलाशपति विकराल महाकाल के भी काल, कृपालु गुणों के धाम संसार से परे आप परमेश्वर को मैं नमस्कार करता हूँ। जो हिमांचल के समान गौरवर्ण तथा गंभीर हैं, जिनके शरीर में करोड़ों कामदेवों की ज्योति एवं शोभा है, जिनके सिर पर सुंदर नदी गंगा जी विराजमान हैं, जिनके ललाट पर द्वितीया का चंद्रमा और गले में सर्प सुशोभित है, जिनके कानों में कुंडल हिल रहे हैं, सुंदर भ्रगुटी और विशाल नेत्र हैं, जो प्रसन्न मुख, नीलकंठ और दयालु हैं, सिंह चर्म का वस्त्र धारण किए और मुंडमाला पहने हैं, उन सबके प्यारे और सबके नाथ कल्याण करने वाले श्री शंकर जी को मैं भजता हूँ। प्रचंड रुद्र रूप, श्रेष्ठ तेजस्वी परमेश्वर, अखंड अजन्मे, करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाश वाले, तीनों प्रकार के शूलों को निर्मूल करने वाले, हाथ में त्रिशूल धारण किए, प्रेम के द्वारा प्राप्त होने वाले भवानी के पति श्री शंकर जी को मैं भजता हूँ। कलाओं से परे, कल्याण स्वरूप, कल्प का अंत प्रलय करने वाले, सज्जनों को सदा आनंद देने वाले, त्रिपुर के शत्रु, सच्चिदानंद घन, मोह को हरने वाले, मन को मथ डालने वाले, कामदेव के शत्रु, हे प्रभु प्रसन्न होइए, प्रसन्न होइए।
जब तक पार्वती के पति आपके चरण कमलों को मनुष्य नहीं भजते, तब तक उन्हें न तो इस लोक और परलोक में सुख शांति मिलती है और न उनके पापों का नाश होता है। अतः हे समस्त जीवों के सुंदर हृदय में निवास करने वाले हे प्रभु, प्रसन्न होइए। मैं न तो योग जानता हूँ, न जप और न पूजा ही। हे शंभु, मैं तो सदा सर्वदा आपको ही नमस्कार करता हूँ। हे प्रभु, बुढ़ापा तथा जन्म मृत्यु के दुख समूहों से जलते हुए मुझ दुखी की दुख से रक्षा कीजिए। हे ईश्वर, हे शंभु, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। भगवान रुद्र की स्तुति का यह अष्टक उन शंकर जी की तुष्टि प्रसन्नता के लिए ब्राह्मण द्वारा कहा गया। जो मनुष्य इसे भक्ति पूर्वक पढ़ते हैं अथवा सुनते हैं, उन पर भगवान शंभु प्रसन्न होते हैं। सर्वज्ञ शिव जी ने विनती सुनी और ब्राह्मण का प्रेम देखा। तब मंदिर में आकाशवाणी हुई कि हे द्विश्रेष्ठ, वर मांगो। ब्राह्मण ने कहा, हे प्रभु, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं और हे नाथ, यदि इस दिन पर आपका स्नेह है तो पहले अपने चरणों की भक्ति देकर फिर दूसरा वर दीजिए। हे प्रभु, यह अज्ञानी जीव आपकी माया के वश होकर निरंतर भूला फिरता है। हे कृपा के समुद्र भगवान, उस पर क्रोध न कीजिए। हे दीनों पर दया करने वाले कल्याणकारी शंकर, अब इस पर कृपालु होइए, कृपा कीजिए, जिससे हे नाथ थोड़े ही समय में इस पर शाप के बाद शाप से मुक्ति हो जाए। हे कृपा निधान, अब वही कीजिए जिससे इसका परम कल्याण हो। दूसरे के हिस्से सनी हुई ब्राह्मण की वाणी सुनकर फिर आकाशवाणी हुई, हे मस्तु, ऐसा ही हो। यद्यपि इसने भयानक पाप किया है और मैंने इसे भी क्रोध करके शाप दिया है, तो भी तुम्हारी साधुता देखकर मैं इस पर विशेष कृपा करूंगा। हे द्विज, जो क्षमाशील एवं परोपकारी होते हैं, वे मुझे वैसे ही प्रिय हैं जैसे खरारी श्री रामचंद्र जी। हे द्विज, मेरा शाप व्यर्थ नहीं जाएगा, ये 1000 जन्म अवश्य पाएगा, परंतु जन्मते और मरने में जो दूसरे दुख होता है, इसको वो दुख जरा भी न व्यापेगा और किसी भी जन्म में इसका ज्ञान नहीं मिटेगा। हे शूद्र, मेरा प्रमाणिक सत्य वचन सुन। प्रथम तो तेरा जन्म श्री रघुनाथ जी की पुरी में हुआ, फिर तूने मेरी सेवा में मन लगाया। पुरी के प्रभाव और मेरी कृपा से तेरे हृदय में राम भक्ति उत्पन्न होगी। हे भाई, अब मेरा सत्य वचन सुन। द्विजों की सेवा ही भगवान को प्रसन्न करने वाला व्रत है। अब कभी ब्राह्मण का अपमान न करना। संतों को अनंत श्री भगवान ही के समान जानना। इंद्र के वज्र, मेरे विशाल त्रिशूल, काल के दंड और श्री हरि के विकराल चक्र के मारे भी जो नहीं मरता, वो भी विप्रदोह रूपी अग्नि से भस्म हो जाता है। ऐसा विवेक मन में रखना, फिर तुम्हारे लिए जगत में कुछ भी दुर्लभ न होगा। मेरा एक और भी आशीर्वाद है कि तुम्हारी सर्वत्र आबाद गति होगी, अर्थात तुम जहाँ जाना चाहोगे वहीं बिना रोक टोक के जा सकोगे। सुन शिव बचन हरस गुर, एव मस्तु इति भासी, मोहि प्रबोधि गयो ग्रह, शंभु चरण उर राखी। प्रेरित काल विधि गिरि, जाय भयऊ मैं ब्याल, पुनि प्रयास बिन सो तनु,
जजहूँ गयऊँ कछु काल, जोई तन धरऊँ तजऊँ पुनि, अनायास हरि जान। जिमिनो तन पट परिहरै, नर परिहरै पुराण। शिव राखी श्रुति नीति, अरु मैं नहीं पावा कलेश। यही विधि धरऊँ विविधि तनु, ज्ञान न गयऊ खगेश। त्रिजग देव नर जोई तनु धरऊँ, तहाँ तहाँ राम भजन अनुसरऊँ। एक सूल मोहि बिसर न काहू, गुरु कर कोमल शील सुभाऊ। चरम देह दुज कै मैं पाई, सुर दुर्लभ पुराण श्रुति गाई। खेलऊँ तहूँ बालकन मीला, करऊँ सकल रघुनायक लीला। प्रौढ़ भय मोहि पिता पढ़ावा, समझऊँ सुनऊँ गुनऊँ नहीं भावा। मन ते सकल बासना भागी, केवल राम चरण लय लागी। कहु खगेश अस कवन अभागी, खरी सेब सुर धेनु ही त्यागी। प्रेम मगन मोहि कछु न सोहाई, हारेऊँ पिता पढ़ाई पढ़ाई। भय काल बस जब पितु माता, मैं बन गयऊँ भजन जन त्राता। जहाँ तहाँ विपिन मुनीश्वर पावऊँ, आश्रम जाय जाय सिरुनावऊँ। बूझत तिन्हि राम गुण गाहा, कहीं सुनऊँ हर्षित खगनाहा। सुनत फिरऊँ हरि गुण अनुवादा, अव्याहत गति शंभु प्रसादा। छूटी त्रिविध ईस नागाढ़ी, एक लाल साउर अति बाढ़ी। रामचरण बारिज जब देखऊँ, तब निज जन्म सफल करि लेखऊँ। जेहि पूछऊँ सोई पुनि अस कहाई, ईश्वर सर्वभूत में आई। निर्गुण मत नहीं मोहि सोहाई, सगुण ब्रह्म रति उर अधिकाई। गुरु के वचन सुरत करी, रामचरण मनु लाग। रघुपति जस गावत फिरऊँ, छन छन नव अनुराग। मेरु शिखर बट छाया, मुनि लोमस आसीन। देखि चरण सिरुनायऊ, बचन कहऊँ अति दीन। सुनि मम बचन विनीत मृदु, मुनि कृपाल खगराज। मोहि सादर पूछत भय, दुज आयऊ केहि काज। तब मैं कहा कृपा निधि, तुम सर्वज्ञ सुजान। सगुण ब्रह्म अवराधन, मोहि कहऊ भगवान। तब मुनीश रघुपति गुण गाथा, कहे कछुक सादर खगनाथा। ब्रह्म ज्ञान रत मुनि विज्ञानी, मोहि परम अधिकारी जानी। लागे करन ब्रह्म उपदेशा, अज अद्वैत अगुन है देशा। अकल अनीह अनाम अरूपा, अनुभव गभ्य अखंड अनूपा। मन गोतीत अमल अविनाशी, निर्विकार निरवधि सुख राशि। सोते ताहि तोहि नहीं भेदा, बारी बीच इब गावहि बेदा। विविधि भांत मोहि मुनि समुझावा, निर्गुण मत मम हृदय न आवा। पुनि मैं कहऊँ नाई पद सीसा, सगुन उपासन कहऊ मुनीसा। राम भगति जल मम मन मीना, किमि बिल गाई मुनीस प्रवीणा।
सोई उपदेश कहु करि दाया, निज नैननि देखहु रघुराया। भरि लोचन बिलोकी अवदेशा, तब सुनिहु निर्गुण उपदेशा। मुनि पुनि कहि हरि कथा अनुपा, खंडी सगुन मत अगुन निरूपा। तब मैं निर्गुण मत कर दूरी, सगुन निरूपहु करिहट भूरी। उत्तर प्रति उत्तर मैं कीना, मुनि तन भये क्रोध के कीन्हा। सुन प्रभु बहुत अवज्ञा किए, उपज क्रोध ज्ञानिन के हिए। अति संघर्षन जहु कर कोई, अनल प्रगट चंदन ते होई। बारंबार सकोप मुनि करई निरूपन ज्ञान, मैं अपने मन बैठ तब करऊं विविध अनुमान। क्रोध की द्वैत बुद्धि बिनु, द्वैत की बिनु अज्ञान। माया बस परिचिन्न जड़, जीव की ईश समान। कहां की दुख सब कर हित ताके, तेंकि दरिद परस मनि जाके। परद्रोही की होहि निशंका, कामी पुण्य की रहाई अकलंका। वंश की रज दुज अनहित कीन्हे, कर्म की होई स्वरूप ही कीन्हे। काहू सुमति की खल संग जामी, सुगति पाव की परति गामी। भव की परहि परमात्मा बिंदक, सुखी की होई कबहु हरि निंदक। राजु की रहाई नीति बिनु जाने, अग की रहाई हरि चरित बकाने। पावन जस की पुण्य बिनु होई, बिनु अग अजस की पावै कोई। लाभ की किछु हरि भगत समाना, यही पावहि श्रुति संत पुराना। हानि की जग यही सम किछु भाई, भजु न राम ही नर तनु पाई। अघ की पिसुनता सम कछु जाना, धर्म की दया सरिस हरि जाना। यही विधि अमित जुगति मन गुनयो, सुनि उपदेश न सादर सुनयो। पुनि पुनि सगुन पक्ष में रोपा, तब मुनि बोले बचन सकोपा। मूढ़ परम सिख देऊ न मानसी, उत्तर प्रति उत्तर बहु आनसी। सत्य वचन विश्वास न करही, बायस इब सबहि ते डरही। सच स्वपक्ष तब हृदय विशाला, सपदि होई पक्षी चंडाला। लीनि साप में शीस चढ़ाई, नहीं कछु भय न दीनता आई। तुरत भयो में काग तब, पुनि पुनि पद सिरुनाई। सुमिरि राम रघुवंश मन, हर्षित चलऊं उड़ाई। उमा ज राम चरण रत, विगत काम मद क्रोध। निज प्रभु मैं देखहि जगत, केहि सन करहि विरोध। बोलिए सियापति रामचंद्र की जय, उमापति महादेव की जय। काग भुसुंड गरुण जी की जय।